अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू दी ब्रांड न्यू व्लॉग। मेरे बहन, मेरे भाई, मेरी फूफी, मेरी खाला, मेरी ताई, मेरी मामी, मेरी मामी, मेरी मामी, मेरी मामी, उम्मीद है कि मेरे सब बहन भाई खैरियत से होंगे। तो आज का जो व्लॉग है मेरे बहन भाइयों के लिए, मेरे अपनों के लिए, बिन्नू भाई के अपने अजीजों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग है। टू लेट्स स्टार्ट दी ब्रांड न्यू व्लॉग। जैसा कि मैंने आप सबको बताया था कि आज का व्लॉग बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो आज आपकी मुलाकात मैं करवाता हूं अपने एक पेट से, जो कि मैंने छोटा सा बच्चा लिया था। उसको घर में मैंने खिलाया पिलाया, फीड करवाई, ट्रेन किया, जो कि अब माशाल्लाह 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 तकरीबन 1 साल का पूरा पैरट बन चुका है। ठीक है, तो आपकी मुलाकात आज कराता हूं अपने एक छोटे से पेट के साथ। जी ये देखिए, ये है हमारा पैरट। सबसे पहले सलाम करो ऑडियंस को। अस्सलाम वालेकुम। जी, कैसे हैं आप? ठीक। अच्छा, तो ये पैरट की तो मैंने कहानी सारी बता दी है, ठीक है, अपनी ऑडियंस को। तो जरा इस पैरट को सामने करो, इसके कुछ करतब दिखाओ, ये क्या है, कैसा है। तो ये कितनी देर होगी इसको हमारे पास, जरा आप भी बता दो। मैंने तो बता दिया है। 1 साल हो गया पूरा। वाह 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 वाह, क्या सी। 1 साल हो गया। मिट्ठू मिट्ठू है, मिट्ठू है, ओए मिट्ठू, मियाँ मिट्ठू, मिट्ठू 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 है, मियाँ मिट्ठू, मियाँ मिट्ठू, मिट्ठू है। चलो भाई को, छोटे भाई को जरा पारी कर दो, पारी कर दो, पारी करो जरा तीन इसके साथ। मिट्ठू मिट्ठू है, काका काका। मियाँ मिट्ठू। लो जी, मुझे लगता है आज हमारा जो तोता है जिसका नाम है शेरू, हम इसको प्यार से बोलते हैं शेरू, ये बहुत एग्रेसिव हुआ है। हुआ पता क्या, थोड़ी देर पहले मतीन ने जब इसको केज में से निकाला ना, इसकी उसने पूछल पकड़ ली थी। पूछल पकड़ने की वजह से वो थोड़ा अग्रेसिव हो गया, तो वो हमारे साथ बात करना गवारा नहीं इस टाइम समझ रहा। फिर कोशिश करके देखते हैं, शायद मिट्ठू हमारी बात मान ही जाए। मिट्टू मिट्टू मैं मिट्ठू, मिट्ठू, ओए मिट्ठू, मिट्ठू ओए, ओए मिट्ठू, मिट्ठू ओए। ये देखें जी, माशाल्लाह ये बहुत प्यारा हमारा मिट्ठू। मिट्ठू। फिर बोलो मिट्ठू, मिट्टू। मिट्ठू। देखे जी, थोड़ा थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता अपने मोड में आ रहा वापिस। ठीक है, अभी इसने बोला था मिट्ठू, फिर बोलेगा मिट्टू। मिट्ठू चूड़ी खानी, मियाँ मिट्ठू, मियाँ मिट्ठू, मिट्ठू है, मिट्ठू, मिट्ठू। मतीन इसको बोलो जरा, मिट्ठू, मिट्टू। मिट्ठू, मिट्टू काके। मिट्ठू है, मिट्ठू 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 मिट्टू। मिट्ठू। गाइस ये आज अग्रेसिव हुआ है, इसने नेल्स मारे इतनी जोर के। इसको पकड़ लो भाई। तुमने उसकी पूछल को दबाया। भाई पकड़ लो। वो गया, वो गया, वो गया, वो गया, मिट्ठू गया, मिट्ठू गया। मिट्ठू, मिट्ठू क्या हुआ, मिट्ठू को क्या हो गया? मिट्ठू, ये रहा ये रहा ये रहा मिट्ठू। मिट्ठू को देखा? पकड़ो मत। ये ऐसे ही करता है। वो आज अग्रेसिव हुआ, आज तुम्हारे पास नहीं आना चाह रहा। मिट्ठू, मिट्ठू प्यारे, काके क्या हुआ मेरे काके को? मतीन आज मिट्ठू तुमसे नाराज क्या हुआ हुआ? क्या हुआ? हैं क्या हुआ? ये मिट्ठू, मिट्ठू चूड़ी खानी। ये देखो मतीन, मतीन तुम इसको मुझे पकड़ाओगे, शायद वो अब मेरी बात माने, आज तुम्हारी नहीं मान रहा। हे रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं सुके सुके सुके। ले जी, फिर आपका मीनू भाई अपने पेट को खुद पकड़ने लगा है। मिट्ठू है, मियाँ मिट्ठू, मिट्ठू, मिट्ठू है, पारा मिट्ठू, सोना मिट्ठू। तो ये देखें गाइस, अब बिनू भाई ने, आपके बिनू भाई ने इसको पकड़ लिया। जरा बीनू भाई की जो ऑडियंस है उनको जरा हाय करो। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। हाय करो, हेलो बोलो जरा, हेलो करो जरा, हेलो हेलो। मिट्ठू, मिट्ठू है, प्यारा मिट्ठू, सोना मिट्ठू, मिट्ठू है, मिट्ठू है, मियाँ मिट्ठू। अरे कहना क्या चाहते हो? मिट्ठू, फिर बोलो मिट्ठू। ये देखिए, आज ये मेरे हाथ में नहीं बोल रहा था, ये बिनू भाई के हाथ में गया तो कैसे बोल रहा है आपके साथ। ये देखो ना, अब आहिस्ता आहिस्ता उसका मूड आने लग गया ठीक, वो अग्रेसिव मूड से अपने बाहर आना शुरू हो गया। ये बहुत बातें करता है, आवाजें देगा, मिट्ठू, मिट्ठू ने रोटी खानी, मिट्ठू को भूख लगी,
वो आवाज देगा, फिर कहेगा मम्मा मम्मा, ऐसे बोलता है ये बहुत प्यारा मिट्ठू हमारा, हमने बड़े प्यार से रखा हुआ है। गुच्ची गुच्ची गुच्ची, पाला मिट्ठू, छोना मिट्ठू, मिट्ठू बोल के दिखाओ जरा को, मम्मा रोटी खानी, आवाज दो जरा, कैसे आवाज देते हो? मिट्ठू है, मिट्ठू है, हाँ शहजादा मिट्ठू, फिर बोलो मिट्ठू, मिट्ठू, मिट्ठू है। गाइस ये देखें आहिस्ता आहिस्ता वो अपने मोड में वापस आ रहा है, प्यार की तरफ वापस रहेगा हो रहा है, ठीक है। उसने बोलना स्टार्ट कर दिया, मिट्ठू है, मिट्ठू है, मियाँ मिट्ठू, मियाँ पाला मिट्ठू, मियाँ सोना मिट्ठू, जरा बोल के दिखाओ जरा, मिट्ठू है, मिट्ठू है, मिट्ठू है। ऑडियंस को बोल के दिखाओ ना, ऑडियंस आपको देख रही है काके, आज आप बोल क्यों नहीं रहे, क्या मसला है? ये मतीन ने आपको मारा है, इसकी मैं अभी पटाई लगाता हूँ, आप जरा बोल के दिखाओ, मिट्ठू, मिट्ठू है, मिट्ठू है, ओ शहजादा मिट्ठू, चलो पारी खाओ, पारी खाओ, पारी खाओ जरा, हाय मिट्ठू, पारी कराओ जरा, पारी कराओ जरा मुझे पारी, मिट्ठू, मिट्ठू, मियाँ मिट्ठू। रुको जरा, सबर करो। तो ये था गाइस आज का मेरा मिनी व्लॉग। अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा है तो इसको लाइक करो, सब्सक्राइब करो और कमेंट करो। और इसी के साथ आज के व्लॉग को हम यहाँ पर एंड करते हैं। और क्या करते हैं? एंड करते हैं। और आइंदा आने वाले व्लॉग में अगर आपको ये शख्सियत पसंद आ रही है तो मुझे बताइएगा, इसको मैं साथ लाऊंगा वरना नहीं लाऊंगा, ठीक है? ओके, तब तक के लिए अल्लाह अल्लाह हाफिज। हाफिज।